हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आपके सामने अगर एक रेफ्रिजरेटर है जो बिल्कुल डेड है, तो आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं। वो काफ़ी टाइम से वो बंद पड़ा है और उसकी आप टेस्टिंग करना चाहते हैं, तब आप उसको कैसे स्टेप बाय स्टेप चेकआउट कर सकते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है। तो इसी से रिलेटेड आज की वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली वीडियो को आप स्किप ना करें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वायरिंग चेक करना है। ठीक है, जहाँ वायरिंग होती है, जो मेन सप्लाई की वायरिंग होती है, ठीक है, उस लीड को आपको चेक करना है कि उसका जो प्लग टॉप है वहाँ पे कार्बन तो नहीं है। फिर जो लीड होती है, जो वायरिंग होती है मेन सप्लाई वाली, वो कट तो नहीं है। फिर उसके बाद आपको ये वायरिंग नीचे वाली है, ये वायरिंग आपको चेकआउट कर लेना है कि वायर कहीं से कटा फटा तो नहीं है। यहाँ पे जो फॉल्ट था वो वायरिंग का फॉल्ट था, क्योंकि वायरिंग उससे अटैच हो गई थी बॉडी से और शॉर्ट हो गई थी, इस वजह से ये दिक्कत आई। ठीक है, ये सारी चीज़ चेक करके उसके बाद आपको फ्रिज को ओपन करना है। फ्रिज जो होगा, फ्रिज का कवर जहाँ पे हम डोर होता है, ये डोर को ओपन करना है। फिर उसके बाद थर्मास्टेट, ठीक है, थर्मास्टेट जहाँ पे आप देख रहे हैं, ये थर्मास्टेट होता है जो कूलिंग को सेंस करता है। ये वाला जो बटन होता है ये डिफ्रॉस्ट के लिए होता है। ये जो बटन होता है, इससे अगर बर्फ आ जाती है तो इसे मेल्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये थर्मास्टेट होता है। इस थर्मास्टेट को आप मतलब दोनों स्क्रू ओपन करके उसके बाद निकाल सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या है, ये थर्मास्टेट फेस पे चलता है, क्योंकि फेस यहाँ फेस वायर पे चलता है, ये सीरीज में चलता है। ठीक है, तो यहाँ पे दो वायर होते हैं, आप पिक में देख रहे हैं, ये दोनों वायर निकाल के आपस में अटैच करेंगे। उसके बाद ये आप इससे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यहाँ थर्मास्टेट खराब है या फिर इसमें कहीं से वायर वगैरह तो कट नहीं है, इस वजह से सप्लाई नीचे नहीं पहुँचती। अगर थर्मास्टेट फॉल्टी होता है तो वहाँ पे क्या होता है, जो सप्लाई होती है वो नीचे तक नहीं जाती। जो कंप्रेसर लगा होता है बैक साइड, ठीक है, वहाँ पे सप्लाई नहीं आती। ये वल्व के लिए होता है ऑन ऑफ बटन। ठीक, यहाँ दरवाजे जब हम बंद करेंगे तो ये वल्व बंद हो जाएगा, जब ओपन करेंगे तब ये जल जाता है। तो आपको बस उन दोनों वायर को अटैच कर देना है। फिर उसके बाद आप नीचे सप्लाई देख सकते हैं, आ जाएगी, अगर थर्मास्टेट फॉल्टी है तब। उसके बाद क्या करना है, अगर आपका थर्मास्टेट ठीक है या फिर थर्मास्टेट फॉल्टी है तो आप उसको रिप्लेस कर दें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद आपको वायरिंग चेक कर लेना है, जो वायरिंग अंदर से आ रही है, ठीक है, वहाँ पे आप वायरिंग चेक कर सकते हैं कहीं से कट वट तो नहीं गई। उसके बाद ये सारी चीज़ स्टेप बाय स्टेप चेक करके उसके बाद आपको क्या करना है, अगर आपके सामने ये सारी चीज़ें ठीक है, सब कुछ ठीक है, थर्मास्टेट भी ठीक है, आपकी लीड भी ठीक है, फिर भी कंप्रेसर आपका ऑन नहीं हो रहा है, तब आप उसको कैसे चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, आपको सबसे पहले जो ओवरलोड पे वायर लगी होती है, ठीक है, कॉमन वायर होती है, और प्लस हमारा जो नीचे रिले पे एक वायर होता है, ठीक है, न्यूट्रल, इन दोनों को वायर को निकाल के उसके बाद आप यहाँ पे मीटर लें और मीटर को लगाएं और वोल्टेज चेक करें। ठीक है, 220 वोल्टेज यहाँ पे मिलना चाहिए। अगर 220 वोल्ट मिल रहा है तो इस कंडीशन में आपको वहाँ तक सप्लाई मिलेगी, ये चीज़ ठीक है। ठीक है, उसके बाद आप चेक कर सकते हैं कि वहाँ पे वोल्टेज चेक कर लेंगे तो आप इससे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हाँ ऊपर से वोल्टेज आ रहे हैं। ठीक है, जब वोल्टेज आ रहे हैं उसके बाद आपने क्या है, थर्मास्टेट चेकआउट कर लिया कि थर्मास्टेट भी ठीक है या फिर थर्मास्टेट खराब है, तब आप उसको रिप्लेस करते हैं। प्लस आपकी जो वायरिंग है वो भी एकदम प्रॉपर है, ठीक है, अच्छे से वायरिंग जो है वो एकदम अच्छे सप्लाई आ रही है, क्योंकि हमने वहाँ पे रिले ओवरलोड जहाँ हम लगाते हैं, वहाँ जहाँ पे OLP और मतलब रिले लगती है, वहाँ पे वोल्टेज आ रहे हैं 220 तक। ठीक है, उसके बाद आपको क्या टेस्ट करना है, उसके बाद आपको क्या करना है, जो रिले ओवरलोड होते हैं, ठीक है, रिले ओवरलोड, वहाँ पे आपको रिले ओवरलोड लेना और उसको रिले ओवरलोड को टेस्टिंग करना। तो ये आप देख रहे हैं, ये रिले ओवरलोड है, इसको क्या है, आपको कंटिन्यूटी की रेंज में मीटर को सेट करना है। उसके बाद आप देख रहे हैं ये अलार्म आ रहा है कि कंटिन्यूटी का जो अलार्म का साउंड है वो आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये भी कंटिन्यूटी बराबर मतलब बज रही, जो अलार्म है उसका बीप का साउंड आ रहा है। तो इस कंडीशन में आपका रिले भी ठीक है और ओवरलोड भी ठीक है, आप इसी तरीके से टेस्टिंग कर सकते हैं। और अगर ये भी ठीक है, अगर ये ख़राब होता है तो यहाँ पे क्या है, आप का रिले खराब होगा या फिर ओवरलोड खराब होगा तो वहाँ पे कंटिन्यूटी का अलार्म जो होगा वो मतलब नहीं बजेगा, बीप का जो साउंड आता है वो नहीं आएगा। तो इस कंडीशन में आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हाँ वहाँ पे रिले फॉल्टी है या फिर जो हमारा ओवरलोड है वो फॉल्टी है। ठीक है, अगर रिले ओवरलोड दोनों में से एक भी फॉल्टी होगा तो इस कंडीशन में भी आपका कंप्रेसर ऑन नहीं होगा। ठीक, अगर ये सारी चीज़ ठीक है, स्टेप बाय स्टेप आपने सब कुछ चेक कर लिया, उसके बाद बात आती है कंप्रेसर की। ठीक है, तो कंप्रेसर आपका ऑन क्यों नहीं हो रहा, सबसे पहले आपको क्या करना है, मीटर लेना है, मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी की रेंज पे सेट करना है। उसके बाद इसको जो कंप्रेसर है, कंप्रेसर की जो टर्मिनल होते हैं, कॉमन, रनिंग, स्टार्टिंग, इन तीनों को स्टेप बाय स्टेप बॉडी से अटैच करना है। ठीक है, बॉडी से इसकी
चेक करना है। ठीक, तो आपको कॉमन पे रखना है, फिर एक नोब रखना है, बॉडी से अटैच करना है। ठीक है, जो कार्बन होता है उसको कार्बन को साफ करके उसके बाद दूसरी मतलब जो नोब होगी तब रखना है। ठीक, तो स्टेप बाय स्टेप तीनों पॉइंट स्टेप बाय स्टेप ऐसे देख ले। अगर बॉडी शॉर्टेज होगी तो वहां पे अलार्म का साउंड आ जाएगा। मीटर को कंटिन्यूटी की रेंज पे सेट करना है। ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो इसी तरीके से आप शॉर्टेज को चेक कर सकते हैं। अगर वहां पे शॉर्टेज चेक कर लिए फिर उसके बाद आप उसमें जो तीनों टर्मिनल होते हैं उनको भी आप ऐसे चेक कर सकते हैं। ठीक है, कि वहां पे जो मतलब स्टेप बाय स्टेप कॉमन से रनिंग, रनिंग से स्टार्टिंग, इन तीनों को स्टेप बाय स्टेप चेकआउट कर लें। आपकी जो समस्या होगी उसका सावधान हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरीके से आप रेफ्रिजरेटर को स्टेप बाय स्टेप चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, जहां पे हम प्लग टॉप लगाते हैं, प्लग टॉप जहां पे 220 वोल्ट मिलते हैं। ठीक है, तो वहां पे वोल्टेज को चेक करना है कि 220 वोल्ट आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। और प्लग टॉप जहां लगाते हैं, प्लग टॉप को भी देख लेना, वहां पे कार्बन नहीं होना चाहिए, एकदम प्रॉपर तरीके से अच्छे से होना चाहिए। अगर कार्बन है तो रेकमाल से साफ कर दो। ठीक है, अगर कार्बन होगा वहां पे वोल्टेज प्रॉपर नहीं मिल पाते हैं, ये दिक्कत आती है, तो आपको उसको साफ कर देना है। फिर वायर को चेक कर लेना है, थर्मास्टेट चेक कर लेना है कि थर्मास्टेट जो है हमारा प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो आप दोनों वायर को अटैच करें आपस में, और उसके बाद कंप्रेसर को ऑन करें, मतलब जो फ्रिज है उसको ऑन करें। तो वहां पे अगर थर्मास्टेट फॉल्टी होगा तो आपका फ्रिज ऑन हो जाएगा। ठीक है, अगर नीचे से वायरिंग में कहीं कटवट होगा तब भी नहीं ऑन होगा। और वहां पे आप सबसे अच्छा है जब आप कंप्रेसर को ऑन करें उससे पहले ही आप वोल्टेज चेक कर लें कि जहाँ पे कॉमन रनिंग, मतलब जहाँ पे कॉमन और रनिंग होती है, जो OLP और रिले पे वायर आते हैं, वहाँ पे 220 वोल्ट देख लें। अगर वहाँ तक आ रहे हैं तो ठीक है, नहीं आ रहे हैं तो आपका रिले ओवरलोड फॉल्टी हो सकता है, वरना आपका कंप्रेसर भी फॉल्टी हो सकता है। ठीक है, तो स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही चेक कर सकते हैं जैसे मैंने आपको तरीका बताया। ये बहुत ज़्यादा अच्छा तरीका है और आप ऐसे ही टेस्ट कर सकते हैं। अगर कोई भी कंप्रेसर जो होता है, जो फ्रिज होता है या फिर डेड है बिल्कुल, या कंप्रेसर बिल्कुल ही खराब है, तो हम इस तरीके से शॉर्टेज चेक कर सकते शॉर्टेज